जब भगवान स्त्री को बना रहे थे तब नारद जी ने पूछा, आपने जो बनाया है वो बहुत ही कोमल है, तन से भी और मन से भी। क्या यह इस समाज की कठिन परेशानियों का सामना कर पाएगी? तब भगवान ने कहा, जो चीज तुम्हें इतनी कोमल लग रही है वो अंदर से बहुत ही ताकतवर है। मैंने एक ऐसा जीव बनाया है जो सब सहन कर सकता है, सब काम कर सकता है, सबको संभाल सकता है। इनके बल पर सारा संसार चलेगा। पुरुष जो इनसे ताकतवर दिखता है वो इन्हीं की कोख में जन्म लेकर इन्हीं की गोद में पलेगा। दोस्तों, एक स्त्री भगवान को भी अपने गर्भ में रखने की ताकत रखती है। उसे कितना ही कुचलो फिर भी हिम्मत से अपने सर को उठाकर चलती है। जिस घर में स्त्री का सम्मान होता है उसी घर में लक्ष्मी का वास होता है। बात से सहमत हो तो लाइक कर देना।